Assalamualaikum everyone, how are you? I hope you all are fine. First of all, wash your hands till 20 seconds and use sanitizer and then take out the book, The Grammar Tree, second edition. Now take out your book, The Grammar Tree, second edition. Open page number 37. Page number 37, we did what we did in previous video. We did naming words and special names. मैंने आपको explain किया था and this is your homework. ये आपका homework था, right? And we did page number 36, exercise A. इसमें हमने sentences में से special name pick करके कहाँ लिखे थे? Dash में. Now, exercise B. Pick out the naming words and special names from the following sentences and write them in the correct boxes on the next page. आपको नजर आ रहा होगा, you can see easily that there are 10 sentences in your book. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. There are 10 sentences. We have to pick out the naming words and special name and write these names here. We write naming words here and we write special names here. Example, sentence number one, Dennis has a dog named Ruff. Dennis is a special name and Ruff is a special name because Ruff is the name of dog. So Dennis and Ruff are special names. So we should write here special names. Dennis and Ruff. R-U-F-F Ruff. Okay. So this is your homework. Write down the date here. And don't forget to write HW on the top of the page. Now turn your page, open page number 38. Lesson 25, Lazy Bobo. 25, Lazy Bobo. Here is the lesson. We have to read this lesson and understand it. Bobo was a lazy rabbit. A lazy rabbit was he. His friends, they played and laughed and sang. But not our Bobo, not he. His friends hopped out to a farmer's field. They ate and ate their fill. They picked some lettuce, some carrots, and beans. For Bobo, who was sleeping still, Bobo, he yawned and opened an eye. He saw the food and was thrilled. He nibbled and sighed and nibbled. While his tummy with carrots he filled. Lazy Bobo, Lazy Bobo. He burped and thanked his friends. And what do you think the rabbit did then? Why he went off to sleep again? Now, what is the meaning of this lesson? Bobo is a rabbit which is lazy. Bobo is a lazy rabbit. His friends, they played and laughed and sang. उसके जो दोस्त थे वो खेलते थे, हंसते थे और गाते थे. बट नॉट आर बोबो, बट बोबो नहीं करता था. हिज फ्रेंड्स होप्ड आउट टू अ फार्मर्स फील्ड. इसके जो दोस्त थे वो जाते थे फार्मर्स की तरह, फार्मर्स जहाँ क्रॉप्स ग्रो करते थे. दे एट एंड एट देयर फिल. और वहाँ पे वो लोग फार्मर्स जो क्रॉप करते थे, ग्रो करते थे, वो खाते थे. दे पिक सम लेटर्स एंड कैरेट्स एंड बीन्स. और फिर उन लोगों ने कुछ लेटस, कुछ कैरेट और कुछ बीन्स उठाए. फॉर बोबो हु वॉज स्लीपिंग स्टिल,
किसके लिए? बोबो द लेजी रैबिट के लिए, जो कि अभी तक सो रहा था. बोबो ही योन्ड एंड ओपन एन आई. वो उठा, उसने योन, जब आप सो के उठते हैं आपको जवाई आती है उसको हम कहते हैं योन, एंड ओपन एन आई, फिर उसने अपनी आँख खोली. ही सॉ द फूड एंड वॉज थ्रिल्ड. उसने फूड देखा. ही निबल एंड साइड एंड साइड एंड निबल. वो बहुत ज़्यादा लेजी था. वाइल ही टमी हिज टमी विद कैरेट्स ही फिल्ड. उसने कैरेट्स खा के अपना पेट भरा. लेजी बोबो लेजी बोबो. ही बर्प एंड थैंक्स हिज फ्रेंड. उस बर्प मीन्स डकार. जब आपको डाइजेस्ट हो जाता है तो आपको एक बर्प आती है छोटी सी. एंड थैंक हिज फ्रेंड. उसने बर्प ली और अपने फ्रेंड्स को थैंक्स कहा. एंड वॉट डू यू थिंक द रैबिट डिड देन. और फिर उसने क्या किया, आपको क्या लगता है फिर उसने क्या किया? वाई ही वेंट ऑफ टू स्लीप अगेन. और वो थैंक्स बोल के वापस सो गया. नाउ कम टू नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 39. फर्स्ट ऑफ ऑल राइट डाउन द डेट हियर. बिफोर स्टार्टिंग आवर वर्क वी हैव टू राइट डाउन द डेट ऑन द टॉप ऑफ द पेज. एक्सरसाइज ए, फिल इन द ब्लैंक्स. फिल इन द ब्लैंक्स. हु वॉज बोबो? बोबो वॉज अ रैबिट. बोबो वॉज अ लेजी रैबिट. सो वी हैव टू राइट द स्पेलिंग ऑफ रैबिट ऑन द डॉटेड लाइन. बोबो वॉज अ लेजी रैबिट. नंबर टू, वॉट डिड हिज फ्रेंड्स ब्रिंग फ्रॉम फॉर हिम फ्रॉम द फार्मर्स फील्ड. इसके फ्रेंड्स ने उसके लिए क्या लेकर आए फार्मर्स फील्ड से? हिज फ्रेंड्स ब्रॉट सम लेटर्स. एल ई डबल टी यू सी ई लेटर्स. कैरेट सी ए डबल आर ओ टी एस कैरेट्स. एंड बीन्स बी ई ए एन एस. फॉर बोबो, बोबो के लिए क्या लेकर आए थे? लेटर्स, कैरेट एंड बीन्स. वॉट डिड बोबो डू आफ्टर ही एट? बोबो ने खाने के बाद क्या किया? आफ्टर बोबो एट ही थैंक हिज फ्रेंड एंड वेंट ऑफ टू स्लीप. उसने पहले अपने दोस्तों को क्या किया? थैंक्स, एफ आर आई ई एन डी एस फ्रेंड्स, एंड वेंट ऑफ टू स्लीप अगेन. एस एल डबल ई पी स्लीप. A G A I N again, sleep again. Now come to exercise B. Pick out five naming words from the poem and write them here. अब हमने जो poem पढ़ी है, अब हमें इनमें से कौन से words निकालने हैं? Naming words. Let's find out. Here is a carrot. Carrot is a naming word. Friends, friends is a naming word. Lettuce, beans, rabbit. So you get five. Let's write down. Carrot, C A double R O T, carrot. Friend, F R I E N D S, friends. Bean, B E A N S, beans. Rabbit, R A double B I T, rabbit. And the last one is lettuce, L E double T U C E, lettuce. Carrot, friends, beans, rabbit, lettuce. Now come to exercise C. Pick out a special name from the poem and write it here. Now come to the lesson. Where is the special name? Yes. Bobo. Bobo is a special name. So we have to write the Bobo, B-O-B-O, Bobo, on the dotted line. Pick out a describing word from the poem and write it here. Come to the lesson. Lazy is a describing word. क्योंकि describing word वो होता है, मैंने आपको explain किया था, जो कि आपकी personality को describe कर रहा होता है. So L A Z Y, lazy. Now pick out five doing words from the poem and write them here. Now come to the lesson again. Yawned,
इज आप डूइंग वर्क, स्लीपिंग एंड एट यॉन करते हैं, स्लीपिंग भी करते हैं, खाते भी हैं, एट प्लेड लाफ सैंग. अब हमें कितने लिखने हैं, फाइव. फर्स्ट हम लिखते हैं प्लेड, पी एल ए वाई ई डी प्लेड. एट, ए टी ई एट. स्लीप, एस एल डबल ई पी स्लीप. सैंग, एस ए एन जी सैंग. यॉन, वाई ए डब्ल्यू एन ई डी यॉन. प्लेड, एट, स्लीप, सैंग, यॉन. नाउ आठ पेजेस आर कंप्लीटेड. पेज नंबर 38 एंड पेज नंबर 39 इज कंप्लीटेड. सो डू दिस पेज विद नीट एंड क्लीन राइटिंग एंड प्रैक्टिस दिस पेज. नाउ टर्न योर पेज, ओपन पेज नंबर 40, लेसन 26. वेयर आर दे, ये हमने किया था स्कूल में. ऑल राइट, ये हमने स्कूल में किया था. नाउ कम टू नेक्स्ट पेज, हम 41, ये भी हमने किया था. और जिसने ये नहीं किया पेज नंबर 41, वो सब करेंगे. मैं आपको वापस एक्सप्लेन कर देती हूँ. फिश, व्हाट इज दिस फिश? द फिश इज, कहाँ है फिश? बाउल के अंदर. बाउल के अंदर, जब किसी चीज़, कोई चीज़ किसी चीज़ के अंदर होती है, उसमें हम क्या यूज़ करते हैं? इन. द फिश इज इन द बाउल, किसके अंदर है? इन जब हमने यूज़ कर लिया, व्हेन वी यूज इन आवर सेंटेंस, इट्स मींस वेयर इज फिश? फिश इन द बाउल, अंदर है वो. नाउ नेक्स्ट इज वास, वेयर इज द वास? वास इज ऑन द टेबल. जब कोई चीज़ किसी चीज़ के ऊपर रखी होती है, वहाँ उस सेंटेंस में हम क्या यूज़ करते हैं? ऑन. ऑन, द वाज इज ऑन द टेबल. अगर ऑन नहीं होता तो हमें पता कैसे चलता कि वाज कहाँ है? सो व्हेन वी यूज ऑन, व्हेन वी राइट ऑन इन आवर सेंटेंस, इट्स मींस द वाज इज ऑन द टेबल. नाउ अब ये क्या कर रहा है? जंप्ड. किसके ऊपर से कर रहा है? किसी ग्रास के ऊपर से कर रहा है, हेज के ऊपर से कर रहा है. तो अब हम इसमें कैसे लिखेंगे? जब किसी चीज़ के ऊपर से जाना होता है तो क्या होता है? ओवर. ओवर, ओ वी ई आर, ओवर. द बॉय जंप्ड ओवर द हेज. वेयर इज द स्लीपर? स्लीपर कहाँ है? बेड के नीचे. सो अब हम इस सेंटेंस में क्या लिखेंगे? अंडर. जब किसी चीज़ की नीचे की बात हो रही होती है तो इट्स मींस अंडर. तो हम क्या राइट करते हैं? अंडर, यू एन डी ई आर, अंडर. यू एन डी ई आर, अंडर. माय स्लीपर्स आर अंडर द बेड. व्हाट इज, व्हाट ही इज डूइंग? क्रॉस. वो क्या कर रहा है? क्रॉस कर रहा है फील्ड. द बॉय रन अक्रॉस द फील्ड. व्हाट शी इज डूइंग? पोर. पोर कर रही है किसके अंदर? इनटू अ कप. जब किसी चीज़ के अंदर कोई चीज़ पोर करने की बात आती है या डालने की बात आती है तो क्या आता है? इनटू, आई एन टी ओ, इनटू, आई एन टी ओ, इनटू. ओके, अब ये कैट कहाँ बैठी है? पीछे. किसके? सोफा के पीछे सो रही है. द कैट स्लेप्ट बिहाइंड. जब किसी चीज़ के पीछे की बात आती है तो क्या यूज़ करते हैं? बिहाइंड द सोफ़ा. बी ई एच आई एंड डी, बिहाइंड. अबव. अब कोई चीज ऊंचाई पर रखने को क्या कहेंगे? अबव. ए बी ओ वी ई, अबव. ए बी ओ वी ई, अबव. द बुक शेल्फ इज अबव द डेस्क. सो ये आपको एक्सरसाइज करनी है. जिस बच्चे की नहीं हुई भी, ये मैंने स्कूल में क्लास में एक्सरसाइज करवाई थी. अगर नहीं है तो ये आप खुद से करेंगे. ओके, नाउ टेक आउट योर सिलेबस. दिस इज योर सिलेबस. ओपन कन्वर्सेशन. मंथ ऑफ जनवरी.
When do you get summer vacation? In June and July. When do you get winter vacations? In December. What is your religion? Islam. Who is the last prophet of Allah? Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. Who is the last prophet of Allah? Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wa alayhi wa sallam. What is the name of the holy book of Muslims? Quran Majeed. What is the name of the holy book of Muslims? Quran Majeed. Now come to month of December. Here is the conversation. What do we get from meat? Protein. Name sunflower, rose, tulip, sunflower, lily, jasmine. Again, rose, tulip, sunflower, lily, jasmine. What do we get from vegetables? Vitamin C and vitamin D. Name some food from which we get protein. Meat, egg, milk. Now come to month of November. What are healthy foods? Those foods which is made in your home. What are junk foods? Burger, pizza, cold drink, sandwich, roast. What is the benefit to drink milk? To make our bones strong. Come to month of October. How many siblings do you have? Do you have any pet? What is your favorite color? What do you like to do for fun? Do you like to play games? So you have to read this question and you have to give us answers in your in class group of these questions. Aap group mein answer karenge in sab questions ke. Now open ORC page number 64. Tidying up. The girls are busy and so are the boys. They are putting away their books and their toys. The room is now tidy and quite a fine sight. Will it stay that way all day and all night? The answer is no. I just know I can tell. Cause I too once was a wee one as well. Now again. The girls are busy and so are the boys. They are putting away their books and their toys. The room is not tidy and quite a fine sight. Will it stay that way all day and all night? The answer is no. I just know I can tell. Cause I too once was a wee one as well. Now open your Urdu book, page number 47. Poem Lal Pari. जब भी आती लाल परी खुशियाँ लाती लाल परी रंग बरंग के सपने देकर दिल बहलाती लाल परी सुबह सवेरे प्यार से आकर मुझे उठाती लाल परी लड्डू पेड़े बालू शाही खूब खिलाती लाल परी जब भूलूं मैं अपना सबक याद कराती लाल परी पंख पे अपने मुझे बिठाकर सैर कराती लाल परी अगेन जब भी आती लाल परी खुशियां लाती लाल परी रंग बरंग के सपने देकर दिल बहलाती लाल परी सुबह सवेरे प्यार से आकर मुझे उठाती लाल परी लड्डू पेड़े बालू शाही खूब खिलाती लाल परी जब भूलूं मैं अपना सबक याद कराती लाल परी
पंख पे अपने मुझे बिठाकर सैर कराती लाल परी. नाउ यू हैव टू रीड दिस पोएम एंड राइम अगेन एंड अगेन एंड यू हैव टू लर्न दिस पोएम बिकॉज दिस पोएम इज इंक्लूडेड इन आवर एग्जामिनेशन फाइनल टर्म एग्जामिनेशन. सो केयरफुली इंशाल्लाह वी विल मीट यू सून इन आवर नेक्स्ट वीडियो. Stay home, stay safe. Maybe we will meet in our next we will meet in our classroom. So pray to Allah and stay home, stay safe. Allah Hafiz.